अस्सलाम वालेकुम मेरे भाइयों, क्या हाल चाल है? ठीक ठाक हैं, मज़े में, खैरियत से है। तो जी अभी मौजूद हैं अपने कैटल फार्म के ऊपर, SW कैटल फार्म। तो जी माशाल्लाह से ओपनिंग हो गई है, एक सॉफ्ट ओपनिंग करी है अभी, क्योंकि अभी माल की जो है वो सेटिंग वगैरह बन रही है। अभी देखें आप, अभी लाइटिंग वगैरह भी प्रॉपर नहीं हुई है, लाइटिंग्स वगैरह भी अभी लग रही हैं, लेकिन अभी से माशाल्लाह से लोग आना शुरू हो गए। और ये सारा माल हमारा यहाँ पे देखें आप खड़ा हुआ है। एक छोटी सी सॉफ्ट ओपनिंग कर दी है, तैयारियां भी चल रही हैं। अभी तकरीबन 3 से 4 दिन लगेंगे पूरी सेटिंग होने के लिए। ये देखें सारे बच्चे अभी यहाँ पे बांध दिए गए हैं और लोग आना शुरू हो गए हैं। अभी जमीन मेमन में रौनकें लगना शुरू हो गई हैं माशाल्लाह से, और आहिस्ता आहिस्ता सेटिंग सारी चल रही है। ये देखिए जी, ये बच्चे बहुत लंबा ट्रैवल करके आए हैं माशाल्लाह से। सारे बच्चे जो हैं वो थके हुए हैं, रेस्ट कर रहे हैं। अभी ये सारे बच्चे टूटे हुए हैं और अपना जो इनका जो वेट है वो इन्होंने आधा कर लिया है। तकरीबन 4 से 5 दिन लगेंगे इनको सही होने के अंदर, फिर ये बच्चे अपना जोबन दिखाएंगे। ये देखिए, एड्रेस भी मैं आप लोगों को गाइड कर देता हूँ। जब आप जैसी जमीन मेमन में एंटर होंगे, कामरान सम्मान से आपने पहला राइट लेना है। पहले राइट लेंगे तो देखिए कोने के ऊपर ये हुनानी कैटल बना हुआ है। हुनानी कैटल से आप सीधा आएंगे तो आपको सामने ये SW कैटल नजर आ जाएगा, ठीक है। बाकी आपको इसी तरह डेली वीडियो बना के आप लोग को अपडेट देते रहेंगे। बाकी कुछ माल अभी बाहर बना हुआ है, अभी बाहर ये सारी लाइटिंग्स वगैरह लगना बाकी है। यहाँ पे सारी स्पॉट लाइट लगेंगी अभी सारी यहाँ पे, ये सारा फिर जगमग हो जाएगा। बारिशों ने भी सारा काम खराब किया हुआ है। ये देखिए आप, ये सारी यहाँ पे अभी कीचड़ वगैरह हो रही है। इंशाल्लाह ताला ये भी सूख जाएगी जल्दी। बाकी मैं आपको चारों तरफ से दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये सारे A+ के बच्चे बने हुए माशाल्लाह से। ये सब 8-8, 9-9, 10-10 महीने के बच्चे, ये सारे A+ के बच्चे हैं। ये फ्यूचर सुपरस्टार हैं ये सारे। बाकी ये देखें आप, एक से बढ़ के एक हीरा माशाल्लाह से। नगीन है माशाल्लाह से सारे। कुछ बच्चे उधर बने हुए हैं। SW कैटल फार्म, आप लोग मेरी वीडियो को लाइक करना है, कमेंट करना है, और आप लोगों ने SW कैटल फार्म पर जरूर विजिट करना है। ये देखिए माशाल्लाह से नुकरे बच्चे। अभी प्रॉपर सेटिंग हुई नहीं है, अभी सेटिंग में लगे हुए। अभी प्रॉपर सेटिंग हो जाएगी, फिर आपको पूरा सेटअप भी दिखाएंगे। ये देखिए अभी बैनर वगैरह लग रहे हैं। हमारे जाकिर भाई हाथ दिला दे। हमारे जाकिर भाई बैठे हैं। अभी ये सारे पोस्टर्स वगैरह रखे हुए सारे। अभी लाइटिंग भी पूरी नहीं हुई है। अभी ये होल्डर्स में सारे बल्ब वगैरह लगेंगे। ये हमारे फैजान भाई, ये फैजान भाई हाथ दिलाएं। ये हमारे फैजान भाई बोर्ड लगा रहे हैं। सब तैयारियां चल रही हैं, इंशाल्लाह ताला आपको इसी तरह अपडेट देते रहेंगे। आज हमारा ओपनिंग करने का कोई प्लान तो नहीं था अभी, लेकिन अभी ये कि लाइटें वगैरह लग रही थी ऑन हुई, तो देखें आप इधर सारे लोग जमा हो गए, आ गए, तो फिर उनको माल दिखा रहे हैं सबको। तो ये देखें कितने सारे क्लाइंट्स खड़े हैं यहाँ पे। तो आपको पता कराची वाले तो माशाल्लाह से कितने शौकीन है हमारे सारे कराची वाले भाई। ये बच्चा खुला हुआ है, मैं दिखाता हूँ आप लोगों को। ये देखिए आप, ये एक मेल का बच्चा है माशाल्लाह से। दांतों में 2 था, अभी उसने तीसरा निकाला। ये हमारे हारिस भाई खड़े हुए। हारिस भाई हाथ दिला दें। ये हमारे हारिस भाई खड़े हुए। ये देखिए माशाल्लाह से, एक से बढ़ के एक हीरे, एक से बढ़ के एक नगीन है, लेकिन गोल्डन के अंदर माशाल्लाह से। वो सामने हमारा रेम्बो खड़ा हुआ है। ये देखिए आप, अरे सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ तो दिखाने भूल गया मैं आपको। ये देखिए आप, जो छोटे छोटे नगीने हीरे माशाल्लाह से। ब्रेडफोर्ड, क्या बात है। बस इसी तरह आपको डेली ब्लॉगिंग करेंगे आपके लिए, आप लोग को वीडियोस बना के दिखाते रहेंगे, अपडेट सारी देते रहेंगे माशाल्लाह से। 100+ जो है वो बच्चे हैं। एक दफ़ा आपको मैं एड्रेस और गाइड कर देता हूँ। जैसे जमीन मेमन में एंटर होंगे, कामरान सम्मान से जैसे आप आगे आएंगे, आपने पहला राइट लेना है। राइट लेंगे तो कोने के ऊपर ये हुनैनी कैटल बना हुआ है, और हुनैनी कैटल फार्म के सामने ये बना हुआ है हमारा SW कैटल। तो आप लोगों ने ज़रूर हमारे कैटल पर विजिट करना है, ठीक है जी। जिसको वीडियो अच्छी लगी हो लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।